चावल पा छिट खिंडा के पा। चावल खा रही हैं। ये मुल्तान का पार्क, खानपुर कटोरा का सिटी पार्क है। ये गुलहरी बैठी हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, लिहाजा इन चरिंद परिंद के लिए दाना ला के डाला करें। ये देखें कितने भूखे हैं, डर भी नहीं रहे। शिट यार चावल मैंने दे थोड़े जे उरे पर सिट ना, तो एक ही गल सिटी खड़ा, एक ही लगा पे। तीन गुलहरियाँ हैं। चावल खा रही हैं देखें। जंप मार देता बिच। रोटी नहीं पई टुकड़े शुकड़े रात दे।